नमस्कार, मैं नवल किशोर न्यूरोथेरेपिस्ट 2005 से न्यूरोथेरेपी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे टेनिटस को लेकर। टेनिटस एक ऐसी गंभीर समस्या है जो दिन प्रतिदिन लोगों को अपनी चपेट में ले रही है और मेडिकल साइंस की रिसर्च के हिसाब से आज दुनिया में 7% लोग यानी 7% लोग इस टेनिटस से परेशान हैं, यानी कान की समस्या। एक आम भाषा में हम कह सकते हैं कान की समस्या, जिसमें कान के अंदर एक सीटी सी आवाज आती है, यानी कि ये उन्हीं को आएगी जो टेनिटस की प्रॉब्लम से परेशान होंगे। झींगुर की आवाज, ट्रेन के चलने की आवाज, टनल की आवाज, घंटी बजने की आवाज या शंख बजने की आवाज। कई लोग इससे इतने ज्यादा परेशान हो जाते हैं कि उनका मन किसी भी काम में नहीं लगता। क्यों? क्योंकि उनके कान के अंदर एक अलग से आवाज सुनाई देने लगती है। किसी से बात करते समय उनको क्लियर शब्दों का उच्चारण समझ नहीं आता, वो बार बार दोबारा से रिपीट करने के लिए कहते हैं। और ऐसा देखा गया है कि ये समस्या युवाओं में बहुत ज़्यादा होती चली आ रही है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे आजकल हम लोग ईयरफोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, हम लीड का बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, हम फ़ोन का ईयरफोन लगाकर फ़ोन का बहुत इस्तेमाल करते हैं, हम बड़े लंबे लंबे लेक्चर सुनते हैं, हम किसी शोर वाली जगह पर रहते हैं या आप किसी शोर वाली जगह पर काम करते हैं, जैसे किसी फैक्ट्री में काम करते हैं, किसी वर्किंग साइट पर काम करते हैं, कहीं कंस्ट्रक्शन के जॉब में आप काम करते हैं या किसी ठोक पीट वाली जगह पर काम करते हैं, रेलवे के पास आपका ऑफिस है, रेलवे के पास आप रहते हैं जहाँ से रेलगाड़ियों की आवाज़ आती है। ये प्रॉब्लम दिन प्रतिदिन लोगों को बहुत परेशान कर रही है। मेरे सामने बहुत सारे युवा आए हैं, बहुत सारे अलग अलग एज के लोग आए हैं जो इस टेनिटस को लेकर परेशान हैं। क्या आप भी इससे परेशान हैं? तो टेनिटस में आपको समझना होगा कि टेनिटस क्या है। आपके कानों के अंदर 3 हड्डियां होती हैं जिनकी वजह से आप किसी भी चीज़ की साउंड को सुन पाते हैं। कई बार आपके जिनके कानों के अंदर हेयर बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी कि बाल बहुत ज़्यादा है, उनको ये समस्या ज़्यादा हो सकती है। और टेनिटस में जो हमारी हवा जाती है, हमारे कानों से भी हवा टकराती है, उस कान के अंदर 3 जो हड्डियां हैं, उन हड्डियों के कंपन की वजह से हमें साउंड क्लियर सुनाई देता है। तो वहां पर वो बार बार एक इरिटेशन सी बनी रहती है। और इस टेनिटस में आपकी इनर सेल यानी कि कान के जो अंदर की सेल है इन्फ्लामेशन हो जाती है, यानी कि स्वेल कर जाती है। जैसे एक उदाहरण देता हूँ कि एक यहाँ से मान लीजिए कोई गाड़ी निकल रही है, यहाँ से ये गाड़ी इस दीवार से बिल्कुल बराबर से निकल रही है, लेकिन इस दीवार पे कोई असर नहीं होगा। तो ऐसे ही अगर लेकिन इस दीवार की इन्फ्लेमेशन हो जाए, इस सेल में इन्फ्लेमेशन हो जाए यानी स्वेलिंग हो जाए, फूल जाए, तो जब ये दीवार से यहाँ से कोई गाड़ी निकलेगी तो ये इससे टकराएगी। जब ये टकराएगी तो घजर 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 ये आवाज़ आएगी, यानी कि किसी के टकराने की आवाज़ आएगी। तो यही सेम कंडीशन टेनिटिस के पेशेंट को होती है। ये दिन प्रतिदिन हमारे सबके ईयर के अंदर भी यानी कान के अंदर भी हवा जाती है, वापस आ जाती है, टकराती है, वापस आ जाती है, लेकिन टेनिटिस के पेशेंट में क्योंकि वहाँ पर इंटरनल स्वेलिंग आ गई है, उनकी लेयर में स्वेलिंग आ गई है, तो इस लेयर के साथ जैसे ही हवा टकराती है वहाँ एक अलग सा साउंड क्रिएट होने लगता है, अलग से साउंड क्रिएट हो जाता है। और वो साउंड क्या है, उनको 24 घंटे लगता है, क्योंकि 24 घंटे तो हवा चलती ही है, आप हवा को तो रोक नहीं सकते। जब आप ज़्यादा शांत माहौल में होते हैं तो ये हवा ज़्यादा परेशान करती है। जब आप शोर वाले माहौल में होते हैं तो छोटी मोटी शोर की आवाज़ आपको बिल्कुल नहीं समझ आती। आप जितना इसमें शांत रहते हैं, जितना आप अकेले में रहते हैं, ये परेशानी ज़्यादा आपको परेशान करती है। तो टेनिटस बहुत गंभीर समस्या है, जिन लोगों को हो जाती है मैंने ऐसा भी देखा, लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं। और कौन सी? क्योंकि ये खास तौर से युवा वर्गों को आज ज़्यादा परेशान कर रही है, चाहे वो लड़की हो या लड़के हों, क्योंकि आजकल हम सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर ज़्यादा रहते हैं, हम ईयरफोन का इस्तेमाल करते हैं, फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ये आपके लगातार इस्तेमाल करने से या मेडिसिन के साइड इफेक्ट से आप लंबे समय तक बुखार में रहे हैं, तो कोई ऐसा बुखार जो आपको लंबे समय तक परेशान कर रहा है और वो हाई टेम्परेचर वाला है, तो उसकी मेडिसिन के साइड इफेक्ट की वजह से भी आपको टेनिटस हो सकता है। अब इसका इलाज क्या हो? तो न्यूरोथेरेपी जैसी चिकित्सा पद्धतियां ऐसी बीमारी का इलाज करती हैं, क्योंकि न्यूरोथेरेपी में इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन को ठीक किया जा सकता है।
न केवल टेनिटस वाली प्रॉब्लम को, चाहे आपको किसी भी प्रकार की इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन का मतलब स्वेलिंग का आना, जो मैंने आपको उदाहरण दिया, ये इन्फ्लामेशन का आना यानी कि स्वेलिंग को खत्म करने का काम न्यूरोथेरेपी कर सकती है। कहीं इन्फेक्शन हो गया है तो उस इन्फेक्शन को भी न्यूरोथेरेपी ठीक कर सकती है। न्यूरोथेरेपी कुछ यूनिक ट्रीटमेंट्स हैं, कुछ यूनिक पॉइंट्स हैं जो केवल टेनिटस के पेशेंट पर ही काम किए जाते हैं, उनको दिए जाते हैं। और ऐसा देखा गया है न्यूरोथेरेपी के केसेस में कि 80% केसेस 100% ठीक हुए हैं, यानी कि 80% कामयाब हैं। 80% कामयाब, इसको एलोपैथी में कहते हैं कि 100% कामयाब होना, यानी कि किसी भी बीमारी में अगर हम 80% कामयाब हैं तो ये 100% माना जाता है। तो हम 80% इसमें कामयाब हैं और जितने लोग हमारे पास आए हैं वो उतने लोगों को इस बीमारी में लाभ मिला है। तो अगर आप या आपके परिवार में या रिश्तेदार में कोई भी इस प्रकार की बीमारी से पीड़ित है तो न्यूरोथेरेपिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। हमारे नंबर्स आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं, इस पर संपर्क कर सकते हैं और टेनिटस की समस्या का समाधान जड़ से पा सकते हैं। अगर आप खुद ये ट्रीटमेंट सीखना चाहते हैं, टेनिटस का क्या ट्रीटमेंट हो सकता है, घर में कोई आपकी मदद कर दे या आप किसी की मदद कर दें, तो मेरी अगली वीडियोस को जरूर देखें। आने वाली अगली वीडियो मेरी टेनिटस के ट्रीटमेंट पर होगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप खुद पर या किसी दूसरे के टेनिटस पर कैसे न्यूरोथेरेपी का पॉइंट अप्लाई कर सकते हैं और इस ट्रीटमेंट से उस पेशेंट को तुरंत रिलीफ मिल जाएगा। जब भी उसको ये गंभीर समस्या लगे, जब भी परेशान लगे, तो आप इस ट्रीटमेंट का इस्तेमाल उस समय कर सकते हैं और नहीं तो दिन प्रतिदिन तो कर ही सकते हैं, यानी कि रोजाना इस ट्रीटमेंट का इस्तेमाल करते हैं। तो उस ट्रीटमेंट को सीखने के लिए मेरे चैनल पर बना रहना पड़ेगा आपको। चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियोस को और शेयर करिए और नेक्स्ट वीडियो आपको पहले मिले उसके लिए बेल बटन जरूर दबाइए ताकि आप टेनिटस का ट्रीटमेंट सीख सकें, क्योंकि न्यूरोथेरेपी हर बीमारी का इलाज कर सकती है बिना किसी दवा के, बिना किसी साइड इफेक्ट के। इस प्रकार जुड़े रहिए हमारे साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।